हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विशाल। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल क्रिएटिव इंजीनियर। इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप टच डोरबेल सिस्टम बना सकते टच डोरबेल अलार्म बनाने के लिए आपको चाहिए 2 बैटरी, एक ट्रांजिस्टर BC547, एक कंडक्टर, एक बजर। तो पहले आपको BCE ट्रांजिस्टर का ई वाला मतलब एमीटर बैटरी के नेगेटिव पर लगाना होगा। फिर बेस वाला बजर के नेगेटिव पर लगाना होगा। बजर का दूसरा पॉजिटिव वाला बैटरी के पॉजिटिव पर लगाना होगा। फिर आपको यहाँ पर चेक कर लेना होगा। देखिए हमारा काम कर रहा है ये। फिर आपको कलेक्टर जो होता है ट्रांजिस्टर का, उसको कंडक्टर वायर के साथ कनेक्ट करना है। फिर दूसरा जो कंडक्टर का वायर बचता है उसे बजर पर लगाना होगा, बजर के पॉजिटिव पर। हमारा टच डोर बेल सिस्टम बन गया है। अभी हम इसे चेक करेंगे। देखिए काम कर रहा है। थैंक यू दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए। हैं। थैंक यू दोस्तों मेरे वीडियो देखने के लिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और मेरी वीडियो को लाइक जरूर करना। मेरी दूसरी वीडियो भी देखना। थैंक यू दोस्तों।